जब आप नॉर्थ कोरिया में एंट्री करोगे तो वहाँ पर आपको एक भी हवाई जहाज उड़ता हुआ नहीं दिखेगा, क्योंकि नॉर्थ कोरिया हर दूसरे या तीसरे दिन मिसाइल और बम का परीक्षण किया करता है, वो भी बिना किसी को बताए। एक बार फ्रांस की फ्लाइट को टोक्यो जाना था और फ्लाइट नॉर्थ कोरिया के ऊपर से होकर गुजर रही थी, तभी नॉर्थ कोरिया ने बिना बताए हाइड्रोजन बम का परीक्षण कर दिया और हादसा होते होते बाल बाल बच गया। फिर इसके बाद से कोई भी देश अपनी फ्लाइट नॉर्थ कोरिया के ऊपर से होकर नहीं ले जाता है। बाकी फॉलो जरूर कर लेना।